बड़े बड़े गाड़ी जाएगा तो खराब ही हो जाएगा। लेकिन जो भी हो ना, अच्छा हुआ है। थोड़ा थोड़ा तो अच्छा हुआ है, रोड बनाया। एक साइड में बनाया, एक साइड में जहाँ जहाँ खराब था वहाँ पर ही बनाया है रोड। थोड़ा और अच्छा से बनाता तो अच्छा लगता, स्मूथ चलता गाड़ी। और इधर भी चांस भी है ना, स्कीटिंग बाइक स्कीटिंग होने का भी चांस रहता है। ये ऊंचा ऊंचा करके दे दिया है जो, इसलिए यहाँ पर थोड़ा संभल के चलना पड़ता है। तो अभी हम लोग पहुँचने वाला है, टाउन पर पहुँचने वाला है, क्योंकि मेरा ये होम टाउन है। वहाँ से थोड़ा